नमस्कार, मैं हरजीत अपनी रसोई में आप सभी का स्वागत करती हूँ। चॉकलेट केक, वो भी मग में, और वो भी सिर्फ 2 मिनटों में। बच्चों के लिए इससे बढ़िया कोई ऑप्शन हो ही नहीं सकता। चलिए आज हम बनाते हैं चॉकलेट मग केक इन माइक्रोवेव। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब के रेड बटन को जरूर क्लिक कर दें। मग केक बनाने के लिए हमें एक कॉफ़ी मग चाहिए। उसमें हम 4 टेबल स्पून ऑल पर्पस फ्लोर मैदा डाल लेंगे। अगर आपके पास मेजरिंग स्पून नहीं है तो आप इस तरह की टेबल स्पून भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 2 टेबल स्पून कोकोआ पाउडर ऐड करेंगे और 2.5 टेबल स्पून पाउडर शुगर ऐड कर लेंगे। 1 पिंच ऑफ सॉल्ट ऐड करेंगे। 1/4 टीस्पून बेकिंग पाउडर को भी डाल लेंगे। इनको हम अच्छे से फॉर्क से मिक्स कर लेंगे। इसमें वेट इंग्रेडिएंट्स मिक्स करेंगे। सबसे पहले 2 टेबल स्पून वेजिटेबल ऑयल डालेंगे। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज कर सकते हैं। अब इसमें हम 5 टेबल स्पून मिल्क ऐड कर लेंगे। केक खाने का जब भी मन करे इस मग केक को जल्दी से बना सकते हैं। यह इतना इजी है कि बच्चे भी इसको बना लेते हैं। इस बैटर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि कोई लम्स ना रह जाए। इसकी कंसिस्टेंसी इतनी अच्छी होनी चाहिए कि जब इसको हम गिराएं तो यह रिबन की तरह फ्लो करे। इसमें हम 1 टेबल स्पून चोको चिप मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास चोको चिप नहीं है तो आप इसकी जगह थोड़ी सी चॉकलेट को क्रश करके डाल सकते हैं या चॉकलेट सिरप को भी डाल सकते हैं। मग केक का बैटर तैयार है। अब इस पर हम थोड़े से चॉकलेट चिप स्प्रिंकल कर लेंगे। अब ये माइक्रोवेव में जाने के लिए तैयार है। मेरा माइक्रोवेव 900 वॉट पर सेट है। मग केक को हम 1.5 मिनट माइक्रोवेव में बेक करेंगे। अगर आपके माइक्रोवेव की टेम्परेचर सेटिंग अलग है तो आप अकॉर्डिंगली टाइम सेट कर लें। केक बड़ा ही यमी लग रहा है। इसको हम टूथपिक से चेक करेंगे। टूथपिक बिल्कुल क्लीन आ गई है। केक रेडी हो गया है। देखें मग केक कितना स्पंजी, फ्लफी और चॉकलेटी बना है। मेरे बच्चों को तो यह बहुत ही पसंद आता है। आई एम श्योर आपको भी अच्छा लगेगा। अगर ये मग केक आपको पसंद आया हो तो इसे घर पर ट्राई जरूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे इंतजार रहेगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।